बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नई दिन और एक नई वीडियो के साथ उधर हाँ हाजिर है। कैसे हैं आप सब लोग? मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ पे बैठे हुए हैं अल्लाह सबको अपनी ईमान में रखे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको पता चलूँ कि आज हमारी मुलाकात मानसरा में हो रही है और आज मानसरा में बहुत अच्छा मौसम है। हल्की हल्की बारिश लगी हुई है, काफ़ी अच्छा मौसम है। माशाल्लाह मानसरा काफ़ी प्यारे। फ्रेंड, जैसा कि मैंने भी आपको बताया कि यहाँ पे बारिश हो रही है और ऐसे मौसम में हर कोई कहते हैं कि कोई ना कोई गर्मा गर्म चीज़ खाए। तो हम लोग भी आज चपली कबाब बना रहे हैं। तो वैसे तो बाज़ार से भी मिलते हैं चपली कबाब, लेकिन घर की चपली कबाब को अपनी मज़े होते हैं। तो चलें फ्रेंड्स, अब हम चपली कबाब की रेसिपी की तरफ जाते हैं। फ्रेंड्स, अब हम लोग किचन में एंटर हो रहे हैं। फ्रेंड, जैसे कि हमने चपली कबाब के लिए कीमा रखा हुआ है और ये प्याज, टमाटर और धनिया काट के रखी हुई है, जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं। अब हम लोग अंडे को फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम कीमे में कटा हुआ टमाटर, प्याज, धनिया और हरी मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें मकई का आटा डालेंगे। फ्रेंड्स, इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालनी है। अब 1 चम्मच या 2 चम्मच हम काली मिर्च की डाल देंगे। इसमें हस्बे ज़रूरत नमक भी डालना है। इसमें हम थोड़ा सा मिक्स मसाला डाल रहे हैं, 1 अंडा, फ्रेंड्स, अब जो अंडा हमने फ्राई किया है उसको इसमें डालेंगे और इसको अच्छी तरह मैश कर लेंगे। अब हम इसको मिक्स कर रहे हैं। फ्रेंड्स, हमने कीमे को अच्छी तरह मसाले मिक्स कर दिए। अब हम आपको इसको बनाने का तरीका बता रहे हैं। वैसे तो चप्पल कबाब हाथ में बनते, लेकिन हम आपको इसमें प्लेट में बनाने का तरीका बताएंगे। हमने प्लेट में थोड़ा सा ऑयल लगाए, अब हम इसको फ्राई करने के लिए पैन में डालेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारा चपली कबाब तैयार हो गए और हम इसको टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा बने। तो बहुत मज़े का बना। मोर फ्रेंड्स, यू एंजॉय दिस रेसिपी, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक्स।